थार मरुस्थल मुख्यतः किस राज्य में फैला हुआ है? ऑप्शन ए गुजरात, बी हरियाणा, सी पंजाब, डी राजस्थान। सही उत्तर डी राजस्थान। भारत रत्न पाने वाले पहले वैज्ञानिक कौन थे? ऑप्शन ए सी वी रमन, बी होमी भाभा, सी एपीजे अब्दुल कलाम, डी सतीश धवन। सही उत्तर ए सी वी रमन। दोस्तों, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि इसी प्रकार जी के वीडियो आप तक पहुंचा सके।